So today our class begin with another type of test, that is polarity test. Now you all know that in transformer operates on which supply? AC. In DC we have another supply called DC. In DC we used to consider the so called polarity, that is plus and minus sign. Is it clear? For example, while putting the cell, battery cell, in the radio or in your camera, okay, you take into consideration where is the positive side and where is the negative side. If wrong polarity connections are being made, then power will not be on. This is very clear. But in case of AC, there is no such positive and negative at any point. Why? Because these keeps on changing. For example, if you look towards your socket, there are two terminals in the socket. One is you called as a, another is called as a neutral. Now if you look towards the, which type of waveform is flowing in the AC? Sinusoidal. So starting from zero, positive maximum, then it is positively decreasing, and then it is negative, and then again negative maximum, zero, then again positive. Means the same end, this phase is passing through positive also and also negative. Then how to assign whether this phase is positive or negative? We do not used to assign it, because the at in each phase the positive negatives keeps on changing. But we have to mark the points where the current enters, because there are two terminals are there in a winding. In a transformer case, this is one terminal, this is your second terminal, okay. So either current will enter from this side or current will enter from this side, okay. So from which side it is entering, we have to mark that point. We have to mark that point, and that is being represented by dot. Suppose current is entering like this, so I will put a dot sign here. Is it clear? Means if I will connect it, my current will enter. So this became positive and this became negative at any instant. Okay, you got my point? So in case of a single device as a transformer, polarity marking does not make difference. एक सिंगल ट्रांसफॉर्म लिया, उसको ऑपरेट करना है, तो आपने वाइंडिंग का कनेक्शन कर दिया, फेस को कनेक्ट कर दिया न्यूट्रल में, उसमें कोई पोलरिटी का आपका कंसिडरेशन नहीं आएगा. कहाँ आएगा? वेन यू कनेक्ट टू ट्रांसफॉर्मर इन पैरेलल. आगे हम पढ़ेंगे कि हमें ट्रांसफॉर्मरों को पैरेलल कनेक्ट करने में क्यों जरूरत पड़ेगी. दो भी कर सकते हैं, तीन भी कर सकते हैं, चार भी कर सकते हैं, पांच भी कर सकते हैं, एज पर योर रिक्वायरमेंट. इज इट क्लियर? तो जब हम ट्रांसफॉर्मर को पैरेलल में कनेक्ट करते हैं, तो ये जो साइन है डॉट साइन, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है. ये अगर आपको मालूम नहीं है और आपने गलत कनेक्शन कर दिए, देन इट विल लीड टू सर्कुलेटिंग करंट विच मे लीड टू शॉर्ट सर्किट एंड इट मे डैमेज योर ट्रांसफॉर्मर. इज इट क्लियर? सो पोलरिटी मार्किंग इज वेरी इंपॉर्टेंट इन केस ऑफ ट्रांसफॉर्मर व्हेन दे हैव टू कनेक्ट इन द पैरेलल. आप बाजार से ट्रांसफॉर्मर खरीदने गए, ठीक है, तब आपने कहा चलो मेरे को तो एक ही लेना है, लेकिन क्या पता भविष्य में आपको एक और ट्रांसफॉर्मर कनेक्ट करने की जरूरत पड़ गई, तो आप उन दोनों को पैरेलल में कनेक्ट करोगे? इज इट क्लियर? तो चाहे सिंगल लो या दो लो, आपको हर ट्रांसफॉर्मर में पोलरिटी मार्किंग इज नेसेसरी. कैसे करें मार्किंग? सो पोलरिटी टेस्ट in fact gives an idea that where in the transformer in both primary and secondary the current enters and current leaves. The dot sign refers that current is entering from this point, and the end which is without dot is indicating that current is leaving from this end. Ye agar dot laga hai
तो क्या मतलब हुआ कि करंट यहां से एंटर कर रहा है। सपोज नाउ सपोज डॉट साइन वॉज देयर मीन्स करंट इज एंटरिंग दिस इज फॉर सिंगल ट्रांसफॉर्म इट इज क्लियर बट नाउ वेन ही हैव टू कनेक्ट द सेम आइडेंटिकल ट्रांसफॉर्मर इन पैरेलल देन इन पैरेलल ऑफ इट इज टू बी केप्ट इन माइंड दैट द सेम पोलैरिटी साइड शुड बी ऑन द सेम साइड ओके दैट आई विल टेल यू लेटर ऑन बट पोलैरिटी इंडिकेशन इज मस्ट फॉर ईच एंड एवरी ट्रांसफॉर्मर सो वी हैव टू परफॉर्म इफ नॉट नोन हमें मालूम ही नहीं है तो हम कैसे पता करेंगे हम एक टेस्ट करेंगे उसका नाम क्या है पोलैरिटी टेस्ट क्या नाम है उसका पोलैरिटी टेस्ट कैसे किया जाता है लेट अस सी नाउ ट्रांसफॉर्म कंसिस्ट ऑफ टू वाइंडिंग्स व्हाट आर नेम प्राइमरी एंड सेकेंडरी वाइंडिंग दिस इज क्लियर नाउ ईच वाइंडिंग हैज टू टर्मिनल्स लेट दिस बी हाई वोल्टेज एंड देट दिस बी लो वोल्टेज आई रिप्रेजेंट हाई वोल्टेज बाय कैपिटल लेटर्स ए वन एंड ए टू क्लियर एंड दिस इज लो वोल्टेज वाइंडिंग आई रिप्रेजेंट इट बाय ए वन एंड स्मॉल ए टू इट इज क्लियर It is clear or not? Okay. Now what I will do? I will short circuit. Now at present I don't know which end where current enters here and where current enters here. I don't know. Clear? What I will do? I will short circuit these two ends. Clear? While at these two ends, I will connect. Oh, sorry. What I did at these two ends, I connected a voltmeter. Clear? This is clear or not? Now one precaution step you have to take into account that this voltmeter rating should be greater than the sum of the voltage of these two windings. एक transformer दिया हुआ होता है is it clear? उसके आप rated voltage क्या है अगर नहीं दिया मान लो नेम प्लेट हट गई कैसे measure करोगे प्राइमरी पे एक वोल्टेज लगाओगे इधर मेजर करोगे और उधर मेजर करेंगे यू कैन फाइंड आउट द टर्न रेशियो एंड ऑल्सो द वी वन एंड वी टू इज इट नॉट दिया हुआ है कोई बात नहीं दिया हुआ है अगर आपको मालूम है तो इस वोल्टमीटर की जो रीडिंग है वो कितनी होगी इसकी इसकी जो रेटिंग है मतलब कितना मैक्सिमम वाला आप वोल्टमीटर लेंगे वो इन दोनों के सम से इक्विवेलेंट या ज्यादा होना चाहिए अगर ये नहीं हुआ तो ये आपके वोल्टमीटर को डैमेज कर सकता है मान लो ये 200 है और ये 400 है सपोज दिस ट्रांसफॉर्मर इज ऑफ 200 बाय 400 वोल्ट क्लियर सो हम व्हाट विल बी द मिनिमम रेटिंग ऑफ द वोल्टमीटर टू बी चोजन फॉर दिस पर्पस 600 वोल्ट 200 प्लस अगर आपने मान लो 300 वोल्ट का लिया इट कैन डैमेज इट हाउ लेट वी विल सी लेटर ऑन अरे समझ में आ गया ये तो अब एक हम एजम्पशन करते हैं क्या करते हैं एजम्पशन लेट एट एनी इंस्टेंट दिस इज प्लस देयरफॉर दिस बिकेम माइनस क्लियर किसी एक इंस्टेंट पर ये क्या है प्लस है और ये माइनस है सपोज इसको भी मान लिया ये क्या है प्लस और ये क्या है अरे क्लियर अब आप बताइए
इस कंडीशन में व्हाट विल बी द रीडिंग ऑफ वोल्ट मीटर? सपोज दिस इज ई वन, दिस इज ई टू, द इंड्यूस ईएमएफ वोल्टेज इज ई वन एंड ई टू विच यू कैन मेजर. सपोज यू अप्लाई आपने यहां पर एक एसी सोर्स के साथ से क्या लगाया, रेटेड वोल्टेज, तो इसमें ई वन प्रोड्यूस होगा, इट इज ओपन, सो व्हाट विल प्रोड्यूस हियर, ई टू, डू यू एग्री? ओके, व्हाट विल बी द रीडिंग ऑफ दिस वोल्ट मीटर? सपोज यू फॉरगेट इट, लेट से आई डू नॉट मार्क एनी प्लस साइन माइनस साइन. Okay, then now tell me what can be the possible value of the voltmeter reading. There can be only two possibilities, either even minus E2 or even plus E2. You got my point? There can be only two possibilities. One is even minus E2, another even plus. Now this even, when will be even minus E2 and when will be even plus E2, it completely depends upon the polarity. Suppose now I take the sign, suppose this is plus and this will automatically become, let us say this is also plus and this became minus. Now see, apply Kirchhoff voltage law in this circuit and find out what will be the voltage, वोल्टमीटर रीडिंग. नेगेटिव पॉजिटिव, फिर क्या आएगा, पॉजिटिव नेगेटिव, मीन्स दे आर बोथ आर इन फेज ऑपोजिशन, दे आर इन फेज ऑपोजिशन, है कि नहीं? देयरफॉर योर इन दिस केस, फर्स्ट केस, वोल्टमीटर रीडिंग विल बी इवन माइनस इट. डू यू एग्री ऑर नॉट? This type of polarity is called subtractive polarity. This type of polarity is called subtraction. हो रहा है कि नहीं हो रहा है? It is called subtractive polarity. Okay. So in both case, the current is entering at this point. So dot is being marked that current is entering. So this became plus. Here also current is entering. This became plus. And if you connect a voltmeter, the voltmeter will show what? Will show even minus E2, and this is called subtractive polarity. Now another case can be there. Suppose same transformer, this can be another possibility, let there this plus, this became minus, instead of plus this is say minus, then this became plus. Now tell me what will be the reading. This is say E1, E2, so voltmeter V reading, apply Kirchhoff, negative positive negative positive, therefore E1 plus, this is called additive polarity. अब आपको समझ में आ गया कि मैंने क्यों कहा था कि वोल्टमीटर की जो रेटिंग है, मैक्सिमम रेटिंग, वो इस प्रकार लेनी है कि वो दोनों का सम हो. ठीक है, क्योंकि यदि मान लो आपने एडिटिव पोलरिटी में कनेक्शन कर दिए तो क्या होगा, वोल्टमीटर की रीडिंग क्या होगी, E1 प्लस E2, तो वो उतना, वो वोल्टमीटर उसकी लिमिट भी तो होनी चाहिए शो करने की,
इज इट क्लियर? अगर उससे कम होगी तो वो शो ही नहीं करेगा या जल जाएगा, इज इट क्लियर? सो दैट इज वाई द सिलेक्शन ऑफ वोल्ट मीटर इन सच ए वे दैट इट्स रेटिंग इज इक्वल टू द एटलीस्ट इक्वल टू सम ऑफ द इंड्यूस वोल्टेज ऑफ द टू वाइंडिंग्स ऑफ द ट्रांसफॉर्मर. क्लियर? ओके. सो इफ यू आर गेटिंग अ सब्ट्रैक्टिव पोलैरिटी, इट इज क्लियर दैट दिस एंड इज पॉजिटिव एंड दिस एंड इज ऑल्सो पॉजिटिव. And if you are getting an additive polarity, it is clear that if this end you consider as a positive, then this end will become a negative. You got my point or not? So this test is known as polarity test. अब ये test कब काम में आता है? जब हम transformer को parallel operation में लगाते हैं. आगे हम third topic करेंगे, parallel operation of the transformer. उसमें एक parallel का क्या मतलब हुआ? Parallel resistance पढ़े ना आपने? दो रेजिस्टेंस को पैरेलल में कनेक्ट करना है तो क्या करते हैं, उनके एक टर्मिनल को कॉमन कर देते हैं, जोड़ देते हैं दोनों के एक एक टर्मिनल, और फिर दूसरी साइड और दूसरे टर्मिनल को अपन कॉमन कर देते हैं. तो हेयर ऑल्सो व्हाट हैपन्स व्हेन ट्रांसफॉर्मर आर टू बी कनेक्टेड इन पैरेलल, पोलैरिटी इज टू बी टेकन इन विच, वेयर इज द पोलैरिटी, वेयर इज द डॉट साइन, बिकॉज दैट डॉट साइन, इफ यू आर कनेक्टिंग दिस टू द फेस, this end to the phase, then the second transformer is also be connected, then you have to identify where is the phase of that second transformer. You got my point or not? Is it clear? So har transformer pe polarity test ident ki jati hai in order to identify where is current entering and where current is leaving. So if you are getting an additive subtract, additive polarity means this is dot. And where is dot on this side? यहां पर यह है और यहां पर है. इस केस में इट इज शोइंग विच टाइप ऑफ पोलैरिटी, सब्ट्रैक्टिव पोलैरिटी, इवन माइनस ई टू मीन्स इफ डॉट इज दिस देन दिस विल बी ऑल्सो डॉट. यू गॉट माई पॉइंट और नॉट? सो दिस इज द टेस्ट, ओके, विच इज देयर इन योर practical also, and it can be asked in your theoretical exam. Explain the polarity test, why it is being done. So this is the procedure. Okay, you short circuit the two ends, connect the voltage source to the primary winding, apply rated voltage, okay, apply a voltmeter between the other end. If voltage is showing addition of the two voltages, then it is additive polarity, means one end is positive and other end is additive polarity, other end is negative. And if it is showing subtractive polarity, this is also positive and this is also positive, means dot dot is there on this side. Clear or not? So this is all about the polarity test. Another important test after that, Sumpner test. What is called? Back to back test or Sumpner test.
सो दिस इज द डायग्राम ऑफ द बैक टू बैक टेस्ट. Now it is clear. Now, first of all, as the name clear, what type of test it is? कहाँ पे? So this is the schematic diagram of the Sumpner test, which is also known as back to back test. Clear? It is also known by back to back. So in examination, if it is asked back to back test or Sumpner test, this is same thing. Now we have already done two tests, short circuit test and open circuit test, and we have conveniently find out what efficiency. We have find out how, if we know the output power, we have calculated iron loss from open circuit test and copper loss from short circuit test, and then we can easily find out the efficiency at each and every load. Each and every load, half load, full load, 1/4 load, 3/4 load, 2/3 load, at any load. Is it clear or not? But suppose you are interested to know the temperature rise of the transformer, the maximum temperature rise of the transformer. भाई जब transformer no load पे था, cool था, अब आपने इसको full load पे लगा दिया, क्या होगा? गर्म होगा, ठीक है. तो आपको उसका टेम्परेचर राइज मालूम होना चाहिए कि ठंडे से जब फुल लोड हो जाता है तब इसका टेम्परेचर कितना राइज हो जाता है. हालांकि हम ट्रांसफॉर्मर में कई प्रकार का इंसुलेशन प्रोवाइड करते हैं. पहला इंसुलेशन क्या होता है हमारा? एक तो वाइंडिंग के ऊपर इंसुलेशन होता है, ठीक है. उसको ठंडा रखने के लिए हम क्या करते हैं? ऑयल. जो वाइंडिंग्स होती है वो किस में डूबी होती है? ऑयल में. जो ट्रांसफॉर्मर टैंक बाहर से दिखता है उसमें क्या भरा होता है? ट्रांसफॉर्मर ऑयल. इसके अलावा हम रेडिएटर्स रखते हैं ताकि वो हीट रेडिएट कर सके. फेंस होते हैं, अच्छा पंखे लगे होते हैं, ठीक है, जिनको हम जैसे ही टेम्परेचर राइज हो हम उसको कूल कर सके. लेकिन हमें पंखे लगाने से पहले, ठीक है, हमें ये भी तो जानना पड़ेगा कि उसका टेम्परेचर फुल लोड पे जब, क्योंकि टेम्परेचर राइज कब होगा सबसे मैक्सिमम? व्हेन द ट्रांसफॉर्मर इज एट फुल लोड. जब उसमें फुल करंट बहेगी तभी उसका टेम्परेचर मैक्सिमम होगा, और वो भी करंट कितना? यू नहीं एक बार बाहे और खेल खत्म. यू हैव टू ऑपरेट दैट फुल लोड करंट फॉर 1 hour, 2 hours, 3 hours. देन ओनली यू कैन कम टू नो दैट हाउ मच इज द मैक्सिमम टेम्परेचर राइज ऑफ दिस ट्रांसफॉर्मर. इज इट क्लियर और नॉट? भाई आपने हीटर लाया, यूज करते हो नहीं करते हीटर? इज इट क्लियर? आपने हीटर को लगाया, ऑन किया स्विच, इज इट क्लियर? उसकी कॉइल गर्म हुई, रेड हॉट हुई, ठीक है, आपने बंद कर दिया. क्या उससे उसकी कैपेसिटी मालूम पड़ी कि कितना टेम्परेचर कितने देर तक चल सकता था और कितना टेम्परेचर ये सहन कर सकता था? नहीं. अगर उसका एक अनाड़ी तरीका में लेमैन से कहे तो क्या करेगा? इसको हीटर को रखेगा, ऑन करेगा और उसको 2-3 घंटे तक चालू रखेगा, और उसके बाद फिर देखेगा अब इसका टेम्परेचर मैक्सिमम राइज, जब वो स्टेबल हो गया तब आप चेक करोगे इसका टेम्परेचर राइज कितना हुआ, नॉर्मल से इतना हुआ, और ये इतने घंटे सफिशिएंट चल सकता है अगर इतना टेम्परेचर राइज हो तो. इज इट क्लियर और नॉट? तो सेम कंडीशन इज हियर दैट इफ यू वांट टू नो द मैक्सिमम टेम्परेचर राइज ऑफ अ ट्रांसफॉर्मर व्हेन इट इज फुली लोडेड, देन दिस टेस्ट इज वेरी हेल्पफुल.
एक अनाड़ी का तरीका के मैं पूछूंगा कि साहब मुझे टेम्परेचर राइज पता करना है फुल लोड पे, तो आप क्या कहोगे? सर फुल लोड लगा दो। क्या हुआ? सेकेंडरी पे फुल लोड लगा दो और उसको एक दो घंटे के लिए छोड़ दो, जितने हम बाहर तफरी करके आ जाते हैं, ठीक है, चाहे बीच में कुछ भी बम बोले, वी आर नॉट कंसर्न विद दिस, एंड इमीडिएटली 2-3 आवर्स आके हम चेक कर लेंगे, अच्छा टेम्परेचर कितना हुआ, 50 डिग्री हो गया, चलो मैक्सिमम कितना है इसका, 50 डिग्री। यही तरीका है ना, कितना बढ़िया तरीका है। आप ट्रांसफॉर्मर को छोड़ दो और खुद तफरी भी करके आ जाओ और आपको डेटा भी मिल जाएगा। मगर क्या आपने सोचा है कि आपने एक ऐसा टेस्ट किया जिसमें आपने 3 घंटे तक फुल लोड बिना कोई काम के लिए बहा दिया? हम एफिशिएंसी निकाली थी, एफिशिएंसी निकालने के लिए चलो आउटपुट तो हमें मालूम है कि मुझे इतना लोड लगाना है, तो हमें ना फिर इनपुट ही क्यों नहीं लगा देते और आउटपुट ओवर इनपुट कह के एफिशिएंसी निकाल देते हैं? मैंने लॉसेस ही क्यों निकाले? कभी आपने सोचा कि भाई एफिशिएंसी निकालनी है, सिंपल सा तरीका है, इतना लोड है, ये इनपुट लगा देता हूं, कितना आउटपुट गया, आउटपुट ओवर इनपुट मल्टीप्लाई बाय 100 विल गिव यू एफिशिएंसी। जबकि मैंने इनपुट नहीं लगा के मैंने क्या मेजर किया? लॉसेस। क्यों? यस, मैंने क्या बताया ट्रांसफॉर्मर की एफिशिएंसी कितनी होती है? बिटवीन 97 to 99 समथिंग, इज इट क्लियर? तो लॉसेस कितने हुए? 2%, 2 or 3%, इज इट क्लियर? तो इतने लॉस पता करने के लिए मुझे कम एनर्जी यूटिलाइज होगी। इससे बताओ कि मैं इनपुट लगाऊं पूरी 100% और फिर आउटपुट मेजर करूं 97% और फिर रेशियो लेके एफिशिएंसी निकालूं, इससे अच्छा मैं लॉसेस निकाल दूं और कह दूं इसकी एफिशिएंसी इतनी है, जिसमें मेरी एनर्जी कितनी खर्च हुई टोटल 2 to 3%। इसलिए समझ में आया व्हाई वी परफॉर्म ओपन सर्किट टेस्ट एंड शॉर्ट सर्किट टेस्ट टू कैलकुलेट द ट्रांसफॉर्मर एफिशिएंसी। नाउ थ्रू दिस ऑल्सो वी कैन ऑल्सो कैलकुलेट द ट्रांसफॉर्मर एफिशियंसी, बट मोर इफेक्टिव मेथड इज ओपन सर्किट एंड शॉर्ट सर्किट। दिस टेस्ट इज जनरली मेंट टू फाइंड आउट द मैक्सिमम राइज इन द मैक्सिमम टेम्परेचर राइज ऑफ द ट्रांसफॉर्मर। अब कैसे, हाउ द प्रोसीजर इज देयर? नाउ फॉर दैट पर्पज यू हैव टू यूज 2 आइडेंटिकल ट्रांसफॉर्मर बैक टू बैक संपना टेस्ट। और संपना टेस्ट के लिए पहली कंडीशन क्या है, आपको क्या लेने पड़ेंगे? 2 आइडेंटिकल। आइडेंटिकल का क्या मतलब हुआ? सेम वोल्टेज रेशियो सेम होना चाहिए, केवीए रेटिंग उनकी सेम होनी चाहिए, इज इट क्लियर? तभी हम इस पर परफॉर्म कर सकते हैं, पहली कंडीशन। अब क्या करते हैं, इसके कनेक्शन डायग्राम समझो। दिस इज द सप्लाई, एसी सप्लाई, दीज आर द प्राइमरी वाइंडिंग्स ऑफ दिस फर्स्ट ट्रांसफॉर्मर, दिस इज द प्राइमरी वाइंडिंग ऑफ सेकेंड आइडेंटिकल ट्रांसफॉर्मर, दिस इज द सेकेंडरी वाइंडिंग ऑफ फर्स्ट ट्रांसफॉर्मर, दिस इज द सेकेंडरी वाइंडिंग ऑफ सेकेंड ट्रांसफॉर्मर, दिस इज क्लियर? ओके, द प्राइमरी वाइंडिंग्स आर कनेक्टेड इन पैरेलल विद द सोर्स। पैरेलल कैसे? इसका एक एंड किसको कनेक्टेड है? इसको, ये सप्लाई आ रही है, ये दो लाइन क्या है, लेट दिस इज फेज एंड लेट दिस बी न्यूट्रल। सो वन एंड ऑफ दिस इज कनेक्टेड टू फेज, अनदर एंड इज कनेक्टेड टू, सिमिलरली वन एंड इज कनेक्टेड टू फेज एंड अनदर एंड इज कनेक्टेड टू न्यूट्रल। इन दिस वे द प्राइमरी आर कनेक्टेड इन इन पैरेलल, प्राइमरी आर कनेक्टेड इन पैरेलल। ये पैरेलल का साइन होता है कि नहीं होता है? ओके, नाउ नेक्स्ट। अच्छा, इसी बीच में हमने क्या और क्या रखा? वोल्ट मीटर विच इज कनेक्टेड इन पैरेलल विद द सप्लाई, इट विल मेजर वोल्टेज, करंट, एमीटर एंड अ वॉट मीटर। ओके, द सेकेंडरीज आर कैप्ट ओपन, द सेकेंडरीज आर कैप्ट ओपन, सो दिस वॉट मीटर विल मेजर वॉट? आयरन लॉसेस। दिस सेकेंडरी विल मेजर आयरन लॉस, बट यू सी
two primaries are being connected in parallel for and a single wattmeter is measuring both iron loss. So this iron loss will consist of two iron loss, that is 2 PI. Iron loss of this say transformer is P1. This will be also, because identical, therefore it will be also. So for this wattmeter will be measuring 2 P1. This wattmeter will be measuring power 2 P1, that is the sum of the iron loss of the both the transformer. अरे ये समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, तो आयरन लॉस भी आप फाइंड आउट कर सकते हैं बैक टू बैक टेस्ट से. वॉटमीटर की रीडिंग आई, उसको डिवाइड बाय 2 कर दिया, तो एक ट्रांसफॉर्मर का आयरन लॉस आ गया. बट मोर परफेक्ट मेथड इज व्हाट? ओपन सर्किट टेस्ट. मोर परफेक्ट मेथड इज, यू गॉट माय पॉइंट? हाउएवर विद द बैक टू बैक टेस्ट वी कैन ऑल्सो फाइंड आउट द लॉसेस. बट अगेन आई एम रिइटरेटिंग, द मोर परफेक्ट टेस्ट फॉर फाइंडिंग आउट द आयरन लॉस और कॉपर लॉस इज ओपन सर्किट एंड शॉर्ट सर्किट रेस्पेक्टिवली. क्लियर? सेकेंडरीज आर कैप्ट ओपन एंड दे आर कनेक्टेड लाइक दिस. ए टर्मिनल, बी इज शॉर्ट सर्किटेड टू सी एंड दिस इज द डी टर्मिनल. ओके, नाउ यू अप्लाई अ वोल्ट मीटर. ओके, दिस वोल्ट मीटर विल मेजर व्हाट? दिस मेजर द वोल्टेज. क्लियर? नाउ व्हाट हैपन्स आफ्टर दिस making connection, you will inject some voltage in the secondary winding such that rated current starts flowing in both the secondary windings. क्या बोला मैं? primary तो clear हो गया, secondary को मैंने पहले क्या कहा? open रखेंगे. क्या करेंगे? open रखेंगे. क्लियर? और अब हम क्या करेंगे? सेकेंडरी पर ये स्विच ओपन है अभी, और यहां से हमने क्या लगाया? एक फिर एक सप्लाई लगाई है. ये सप्लाई आप इससे भी ले सकते हैं या फिर अलग से एक सोर्स भी लगा सकते हैं, दोनों कर सकते हैं. कोई ऐसा हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है. क्योंकि हमारे पास एक ही सप्लाई है, तो हमने क्या किया? इसी से सप्लाई ले ली, फेज और न्यूट्रल ले लिया, और किसको दिया? ऑटो ट्रांसफॉर्मर को. यह क्या है? ये क्या है? इन ऑर्डर टू ऑब्टेन वेरिएबल एसी विच डिवाइस इज बीइंग यूज्ड. अगर आपको लैब में या कहीं पे भी वेरिएबल एसी चाहिए, तो जो डिवाइस यूज किया जाता है उसका नाम है क्या? ऑटो ट्रांसफॉर्मर. फर्स्ट ईयर में भी आपने देखा होगा, ऐसे आप उसको रोटेट करते थे, ठीक है, तो आपको कुछ वोल्टेज मिलता था. तो यह हमारा ऑटो ट्रांसफॉर्मर है. इज इट क्लियर? आई एम इंजेक्टिंग वोल्टेज इन टू द सेकेंडरी वाइंडिंग such that rated current start flowing in the secondary. अच्छा, ये दोनों secondary open है, लेकिन ये connected किस form में? Series. Secondaries are connected in, primary are connected in parallel. ये सारी चीजें important आपको ध्यान में रखें, तब diagram clear बन पाएगा. If you are not missing anything, simply draw two lines. वोल्ट मीटर, एम मीटर, करंट कॉइल एंड प्रेशर कॉइल. प्राइमरी कनेक्टेड इन पैरेलल, सेकेंडरी कनेक्टेड इन सीरीज, एंड इनिशियली दे आर कैप्ट ओपन विद द हेल्प ऑफ दिस स्विच. एंड नाउ अ वोल्टेज इज इंजेक्टेड. एक वोल्टेज इंजेक्ट किया जाता है सेकेंडरी साइड में. इतना वोल्टेज इंजेक्ट करो इस ऑटो ट्रांसफॉर्मर की सहायता से कि इस सेकेंडरी में कितना करंट फ्लो हो जाए? देखिए, हम लोड नहीं लगा रहे हैं, एक बात और ध्यान रखने की बात है. वी आर नॉट पुटिंग लोड, बट वी आर थ्रू इंजेक्टिंग अ वोल्टेज विच मेक्स इट टू फ्लो अ रेटेड करंट. अच्छा, रेटेड करंट फ्लो करने के लिए बहुत कम वोल्टेज की आवश्यकता होती है. इज इट क्लियर? बिटवीन 20-30% ऑफ द फुल हाई वोल्टेज, फुल रेटेड वोल्टेज. क्लियर? तो अब इस स्विच को क्लोज कर देंगे, इस ऑटो ट्रांसफॉर्मर को हम रोटेट करेंगे, तो क्या होगा? रेटेड करंट स्टार्ट फ्लोइंग इन द सेकेंडरी वाइंडिंग. सो दिस वॉट मीटर विल शो वॉट? व्हेन रेटेड करंट फ्लोज, द वॉट मीटर रीडिंग शोज टोटल कॉपर लॉस. टोटल कॉपर लॉस. इज इट क्लियर? बट टू वाइंडिंग्स आर देयर, देयरफॉर इट विल शो ट्वाइस द
कॉपर लॉस, दोनों आइडेंटिकल है। इसमें मान लो पी सी है कॉपर लॉस, तो इसमें भी कितना होगा, तो वॉट मीटर कितनी रीडिंग शो करेगा, 2 PC। सो दैट्स व्हाई आई सेइंग दैट यू कैन कैलकुलेट एफिशिएंसी आल्सो। यहां से आपने आयरन लॉस फाइंड आउट कर लिया था, 2P डिवाइडेड बाय आई, ये जो वॉट मीटर की रीडिंग आई थी इसको आपने डिवाइड बाय 2 कर लिया था, तो कितना आया था आयरन लॉस इन वन ट्रांसफॉर्मर। सिमिलरली द वॉट मीटर रीडिंग वॉट इज कमिंग हेयर यू डिवाइड बाय 2, यू विल गेट कॉपर लॉस इन वन ट्रांसफॉर्मर। सो नाउ वंस यू नो आयरन लॉस कॉपर लॉस, कैन यू फाइंड आउट एफिशिएंसी? यस यू कैन फाइंड आउट, बट बेसिक आइडिया ऑफ सम्पनर टेस्ट इज नॉट एफिशिएंसी बट टू फाइंड आउट द मैक्सिमम टेम्परेचर राइज। क्लियर? नाउ वंस मोर यू आर नॉट पुटिंग एनी लोड। ये सबसे खूबसूरत बात है, आप कहोगे सर फुल लोड तो करंट, फुल लोड करंट बह रहा है लेकिन लोड नहीं है, तो हमारी एनर्जी कहीं कंज्यूम नहीं हो रही है। क्लियर? तो अब आप क्या करेंगे कि यहां एक टेम्परेचर मीटर लगा देंगे। इज इट क्लियर? इनिशियली जब कुछ नहीं था कितना टेम्परेचर था, और इस फुल लोड करंट को आप यू विल कीप इट फॉर 1 or 2 hours and then you will measure the temperature rise, and therefore you will come to know that how much maximum temperature rise is there in this transformer. You got my point? So without loading we can find out the maximum temperature rise, and in addition to this you can also find out approximate efficiency. Efficiency kaise find out karenge? How will you find out efficiency? How to find out? Output upon output plus Wi upon 2, that is the iron loss, total iron loss, which is sum of the two iron loss, so I will divide by 2 plus Wc by 2. Output will be given to you. भाई इतने लोड पे काम कर रहा है, इतने टर्मिनल वोल्टेज, इतना करंट है और इतना पावर फैक्टर है। इज इट क्लियर? जस्ट प्लेस इट v2 i2 cos y2 अपॉन v2 i2 cos y2 प्लस wi by 2 प्लस wc by 2 विल गिव यू द एफिशिएंसी। आउटपुट तो यूजर देता है, कंज्यूमर देता है कि मेरा ट्रांसफॉर्मर 220 वोल्ट पे ऑपरेट करेगा, 5 एम्पीयर करंट लेना है और पावर फैक्टर कितना है मेरा 0.8। इज इट क्लियर? तो आप वोल्टेज मल्टीप्लाई बाय करंट मल्टीप्लाई बाय पावर फैक्टर विल गिव यू द आउटपुट पावर, एंड वंस यू नो द आयरन लॉस एंड कॉपर लॉस यू कैन इजीली फाइंड आउट। एंड दिस कॉपर लॉस, माइंड इट, वन इंपॉर्टेंट थिंग यू हैवन नोटेड डाउन, दैट दिस आउटपुट आई एम राइटिंग फॉर द रेटेड करंट, बिकॉज कॉपर लॉस आई फाइंड आउट एट रेटेड करंट, so this copper loss corresponds to rated current. If current is different than the rated current, then again you got my point. What is x? X is the अरे समझ में आ गया? सो सम्पनर टेस्ट, विद हेल्प ऑफ सम्पनर टेस्ट यू कैन फाइंड आउट एफिशिएंसी आल्सो, बट द मेन इंपॉर्टेंट बेंचमार्क फॉर द सम्पनर टेस्ट इज टू फाइंड आउट द मैक्सिमम टेम्परेचर राइज ऑफ द ट्रांसफॉर्मर। अरे समझ में आया कि नहीं आया? सो वी हैव डन पोलैरिटी टेस्ट, वी हैव डन सम्पनर और बैक टू बैक टेस्ट। क्लियर? थर्ड, किस पे बात करते हैं? पैरेलल ऑपरेशन ऑफ द ट्रांसफॉर्मर। किसकी? पैरेलल ऑपरेशन।
हैव यू ड्रॉन दैट डायग्राम ऑफ द संपनर? एवरीबडी हैज ड्रॉन द वेरी इंपॉर्टेंट इट इज दैट अंडरस्टैंड द इंपॉर्टेंस ऑफ अ स्विच. इनिशियली इट इज कैप्ट ओपन एंड देन व्हेन वी हैव टू फाइंड आउट कॉपर लॉस वी क्लोज इट. First of all, what do you mean by parallel? Like ends are connected together. Like ends are connected together and thus forms a parallel connection. This is clear. For example, if you have a two resistor, let's say this is A1, A2. Another resistor B1 and these are two like ends. These are another pair of like ends. इनको connect कर दिया और इधर ये क्या बन गया? एक parallel connection. क्या बन गया? This concept is clear. Very simple concept, childish concept. We have learned in the schools also. Now we have to operate the transformer in a similar fashion in parallel. First of all, why there is need of parallel operation? कोई सोच सकता है कि parallel दो transformer को parallel करने की कहां जरूरत पड़ती है? This is one of the reason that sometimes what happens if one transformer get faulty or it is under maintenance, then the load can be transferred on the second transformer for the time being. Yeh lekin teesra reason hai, jo pehla main reason hai ki maan lo aapke mohalle mein 100 ghar hai. कितने घर हैं? उसके लिए 100 केवीए का ट्रांसफॉर्मर ले आए. कितने लेकर आ गए? 100 केवीए का ट्रांसफॉर्मर ले आए. अब आपको मान लो वहां कॉलोनी और बड़ी, इज इट क्लियर, और वहां घर हो गए 300 या 200 हो गए. कितने हो गए? 200. अब उनको भी लोड चाहिए कि ऐसे कि वो जो बाद में बसे उनको बिजली नहीं देंगे? ऐसा तो नहीं कर सकते, उनको भी बिजली देनी है. तो हम क्या करेंगे? या तो क्या करें, एक बड़ा सा ट्रांसफॉर्मर ले आए 200 केवीए का, और या क्या करें कि एक 100 केवीए का और ले आए. तो 100 केवीए का, उस 100 केवीए में भी वही वोल्टेज होने चाहिए जो उसके फेज है, वही उसके फेज होने चाहिए. ये सारी चीजें ध्यान अभी बताऊंगा. व्हाट आर द नेसेसरी कंडीशंस, इज इट क्लियर? सो फर्स्ट ऑफ ऑल, व्हेन द कैपेसिटी इंक्रीजेस, इंस्टेड ऑफ ब्रिंगिंग अ बिगर वन, we will install two or more than two smaller transformer connected in parallel. ये समझ में आ गया parallel का? दूसरा, जैसा कि इसने बताया, if one of the transformer get faulty, then for the time being it get repaired, the load can be shifted on the second transformer. तीसरा, द कॉस्ट ऑफ टू स्मॉलर ट्रांसफॉर्मर इज लेस इन कंपैरिजन टू अ बिगर. तो इकोनॉमिकल भी है कि दो ट्रांसफॉर्मर को पैरेलल में लगा दो, इससे अच्छा कि तुम दो एक बड़ा सा ट्रांसफॉर्मर लेकर आओ. चौथा, स्मॉलर ट्रांसफॉर्मर को ट्रांसपोर्ट करना इजी है, cost will be less. All these factors motivate us to go for the parallel operation of the transformer. अरे समझ में आया? क्यों करते हैं हम parallel operation? Capacity बढ़ गई
इन ऑर्डर टू इंक्रीज द कैपेसिटी वी गो फॉर पैरेलल ऑपरेशन ऑफ द ट्रांसफॉर्मर. आपको ट्रांसमिशन सब स्टेशन कभी जाएं सेकेंडरी की ट्रेनिंग में 132 kV या 220 kV, वहां पर पैरेलल ऑपरेशन का पूरा जमावाड़ा होता है. एक 10 kV, एक 10 MVA का लगा हुआ, फिर उसके बाद 10 MVA का लगा हुआ, फिर उसके बाद एक 10 MVA का लगा हुआ है. अब आपकी बस चले तो सर 30 MVA का ही मंगा देते ना. लेकिन अगर मान लो वो 30 MVA का ही खराब हो गया, मान लो एक 10 MVA को सप्लाई जा रही है सुखेर में, एक की जा रही है शहर में, एक की जा रही है सेक्टर 11 में, इज इट क्लियर? अगर मान लो तीनों की 30 kVA ट्रांसफॉर्मर पर ही जारी होती तो क्या होता, एमवीए पर जारी होती तो क्या होता? अगर वो कहीं ना कहीं खराब हो जाता तो ये तीनों जोन बंद हो जाते. अगर मान लो सिर्फ एक खराब है सेक्टर 11 का, तो टाइम बिंग उसका लोड किसी दोनों पर डिस्ट्रीब्यूट हो गया कुछ समय के लिए, इज इट क्लियर? और जब वो रिपेयर आएगा वापस शिफ्ट कर देंगे. तो कंटिन्यूटी ऑफ सप्लाई इज बिंग मेंटेन, इज इट नॉट? ठीक है. प्लस 10 kVA के 3 ट्रांसफॉर्मर को लाना आसान है, लेबर से उसको इंस्टॉल करवाना आसान है. एक 30 kVA का लाएंगे, जहां 10 लेबर की जरूरत थी वहां 50 लेबर की आवश्यकता पड़ेगी. ट्रक भी बड़ा चाहिए, ठीक है, उसको हैंडल करने के लिए भी बढ़िया लोग चाहिए. यू गॉट माई पॉइंट? ऑल दीज फैक्टर्स मेक अस टू गो फॉर कनेक्टिंग टू और मोर देन 2 ट्रांसफॉर्मर इन पैरेलल. अब ये तो बात मैंने बता दी. चलो अब सो यू कैन राइट डाउन द 4 पॉइंट्स why there is a need of parallel transformer. First is I have already explained you what is that. Second, what will be the second? Non availability of large transformer. Third, increase reliability. And fourth, less transportation cost. अरे समझ में आ गया ये चारों चीजें? इंक्रीज लोड, नॉन अवेलेबिलिटी ऑफ बिग ट्रांसफॉर्मर, इंक्रीज रिलायबिलिटी, एंड फोर्थ इज लेस ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट. Now, conditions for parallel operation. कंडीशन फॉर, अब ऐसे नहीं कि आपने 2 ट्रांसफॉर्मर लाए और कैसे ही वायर पैरेलल में कनेक्ट करना कर दिए. नो, इट इज ऐसे नहीं कि कोई भी 2 ट्रांसफॉर्मर लेकर आ गए और उनको पैरेलल में कनेक्ट कर दिया, ऐसा नहीं है. वरना क्या होगा, आपके 1-2 लाख रुपए का जो ट्रांसफॉर्मर लाए हो वो उसी समय बम बोल जाएगा, इज इट क्लियर? और दिवाली आने से पहले ही आपका दिवाला निकल जाएगा, क्लियर?
तो इस प्रकार की एज ए टेक्निकल पर्सन हमें इस प्रकार का नहीं करना है, वो क्या कंडीशंस हैं हमें ध्यान में रखनी है, या आपके एक्सपेरिमेंट भी हैं लैब में कि दो ट्रांसफार्मर को पैरेलल में ऑपरेट करने से पहले हम किन चीज़ों का ध्यान रखें, उसको ऑन करने से पहले पहले हम वो सब चीज़ें चेक कर लें कि क्या हमने वो रिक्वायरमेंट सेटिस्फाई की या नहीं की। इफ डन देन इट इज वेल एंड गुड। व्हाट आर दे, राइट डाउन फर्स्ट वन, वोल्टेज रेशियो यू राइट डाउन, वोल्टेज रेशियो ऑफ ऑल कनेक्टेड ट्रांसफॉर्मर मस्ट बी सेम। नाउ व्हाट हैपेंस, व्हाई दिस इज नेसेसरी, इसका क्या मतलब हुआ कि जैसे मान लो आपके तीन ट्रांसफॉर्मर हैं, उनको पैरेलल में कनेक्ट करना है, तो तीनों ही ट्रांसफॉर्मर 11 किलो वोल्ट बाय 440 वोल्ट के होने चाहिए। इज इट क्लियर, 11 किलो वोल्ट बाय 440 वोल्ट के। ऐसा नहीं है कि आपने एक लाया 11 किलो बाय 440 वोल्ट और दूसरा ले आया 132 किलो वोल्ट बाय 440 वोल्ट या 11 किलो वोल्ट बाय 200 वोल्ट या 220 वोल्ट, नहीं। व्हाट विल बी द अनडिजायरेबल इफेक्ट, अगर हमने अनइक्वल रेशियो के कनेक्ट कर दिए तो क्या होगा, तो देखिए क्या होगा, वोल्टेज रेशियो डिफरेंट है तो सेकेंडरी में करंट भी अलग होगा दोनों में, अगर सेम है तो दोनों में। अब ये सेकेंडरी भी पैरेलल में कनेक्टेड है, अगर दोनों के करंट डिफरेंट हुए तो जिसका ज्यादा होगा वो पहले की तरफ लोड की तरफ भागने की बजाय वो उस वाइंडिंग में जाने की कोशिश करेगा जिसमें करंट कम है। इस प्रकार के करंट को कहते हैं सर्कुलेटिंग करंट्स। Whenever there is a difference between two secondary windings which are connected together in parallel, a current flows which is known as circulating current. What is that called? And thereby what happens? Secondary में अपना तो करंट है ही है, इसके अलावा एक अनडिजायरेबल सर्कुलेटिंग करंट आ गया, क्या होगा, करंट क्या करता है, हीट करता है, ज्यादा ओवरलोड हो गया तो वाइंडिंग डैमेज हो सकती है, शॉर्ट सर्किट हो सकती है। यू गॉट माई पॉइंट? सो इट इज ऑलवेज केप्ट इन माइंड दैट द वोल्टेज रेशियो ऑफ ऑल द कनेक्टेड ट्रांसफॉर्मर शुड बी सेम, अदरवाइज सर्कुलेटिंग करंट विल फ्लो इन द सेकेंडरी वाइंडिंग विच इन टर्न मे डैमेज द वाइंडिंग। सेकेंड कंडीशन राइट डाउन, द पर यूनिट इंपीडेंस The per unit impedance of each transformer on its own base must be same.
कुछ समझ में आया? पर यूनिट इंपीडेंस क्या होगा? पावर सिस्टम पढ़ा है आपने? पावर सिस्टम में पर यूनिट पढ़ा है? पर यूनिट में तो पर यूनिट आ गया होगा अभी तक तो. व्हाट हैपेंस दीज इन पावर सिस्टम पर्टिकुलरली, दी वोल्टेज करंट एंड द पावर रेटिंग्स आर वेरी लार्ज. 1 megawatt, 500 MVA, 100 kVA, like this very large quantities of voltage is 11 kilovolt, 132 kilovolt. Current is also 300 ampere, 400 ampere. So what we do, that we choose a reference quantity, and thereby, with respect to that reference quantity, we convert all the quantity into a smaller quantity. बात समझ में आई कि नहीं आई? ठीक है. तो ताकि जो कि जैसे मान लो आपका एग्जाम्पल, सपोज इट इज लाइक रिटर्न 100 MVA, 100 किलो वोल्ट एंड 2000 एम्पियर. दिस इज देयर. नाउ व्हाट हैपेंस एवरी टाइम व्हाइल डूइंग द एनालिसिस, इंस्टेड ऑफ राइटिंग 100 MVA, व्हाट हैपेंस इफ आई चूज my base as a 2000 MVA, एक reference quantity ले ली, कितनी? या 1000 ही ले सकते हैं. तो यह quantity क्या हो जाएगी? अगर 1000 लेते हैं, let's say 1000, not 2000, let's say 1000, तो यह कितना? अच्छा 100 MVA, 1000 MVA suppose, so my it will become 1000 divided by 1 per unit. Now every time you take the value of power as a 1 per unit. So you will now do the calculation with the smaller numbers. आप पहले मान लो 1000 से खेल रहे थे, आप किससे खेलेंगे आप? Similarly you can take either voltage or current rating also as a base quantity. Suppose I take 100 kilovolt as a base, then I can find out the current base. Two quantities are chosen as a base, then the third quantity can easily be find out. And then suppose 100 kilovolt I have chosen as a base, so my voltage will be how much? 1 per unit. Now with the help of this I can find out the base of the current, and then I can convert 2000 ampere into my per unit quantities. So now calculation became easy. So here also I am not saying numerical values, I am saying per unit impedance. Impedance क्या होता है? Resistance or reactance. Z is equal to how much? R plus Jx. मैं हर transformer का इसका per unit निकालूंगा. मान लो मैंने Z को reference ले लिया, तो R भी कुछ होगा per unit में, X भी कुछ होगा. Is it clear? ये जो पर यूनिट क्वांटिटीज निकली हर ट्रांसफॉर्मर की, ये सभी की हो सकता है एक ट्रांसफॉर्मर की जेड 5 ओम हो, एक का 10 ओम हो, मगर जब आप उसे पर यूनिट में निकालेंगे देन इट कम आउट टू बी सेम. दिस इज द सेकंड कंडीशन फॉर द पैरेलल ऑपरेशन ऑफ द ट्रांसफॉर्मर. अरे समझ में आया कि नहीं आया? थर्ड पॉइंट वही पॉइंट है जो मैंने आपको अभी पहला टेस्ट करवाया था. क्या करवाया था? पोलरिटी टेस्ट. तो राइट डाउन, द पोलरिटी ऑफ ऑल कनेक्टेड ट्रांसफॉर्मर मस्ट बी सेम. क्या मतलब हुआ इसका? इसका क्या मतलब हुआ?
कि पहले आप पोलैरिटी टेस्ट से पोलैरिटी आइडेंटिफाई करेंगे। यह आपकी बस बार है। सिंगल फेज ट्रांसफॉर्मर ले रहा हूं, उसको सप्लाई देनी है मुझे प्राइमरी को, ये फेज है और एक न्यूट्रल है। तीन ट्रांसफॉर्मर को मुझे पैरेलल में कनेक्ट करना है, कितने को? तो मैं उसकी पोलैरिटी देखूंगा हर ट्रांसफॉर्मर की, पहले प्राइमरी की देखूंगा। अब बताइए कैसे कनेक्शन करेंगे? सपोज आपने इसको फेज से कनेक्ट कर दिया, ठीक है, ये किधर कनेक्ट हो जाएगा? करेक्ट, ये किधर जाएगा? ये कुछ बुक्स क्या करती है, कुछ लड़कों को कंफ्यूजन होता है कि सर ये यहां कनेक्टेड है, ये कनेक्टेड नहीं है। इसको इस प्रकार से भी शो कर सकते हैं आप, ठीक है। नाउ कम टू द थर्ड, फर्स्ट विल बी कनेक्टेड टू न्यूट्रल बिकॉज डॉट इज हेयर, डॉट इज हेयर, सो दिस विल बी कनेक्टेड टू न्यूट्रल। क्लियर? अरे समझ में आया कि नहीं आया? सो व्हाई पोलैरिटी इज टू बी टेकन इन टू कंसिडरेशन now it is clear that is very important in case of parallel operation of the transformer. Is it clear? The same is true for the secondary, the same is true for the secondary. Clear? Yes. So write down next one last line. Phase sequence must be same. Now in case of single phase transformer, only thing you have to connect that you have to identify phase and neutral. However, the phase sequence point comes when there is a three phase transformer is there. In that there are three phases are there, R, Y and B. And there is a particular sequence in which they are moving, whether it is RYB or RBY. Okay, if they are connected, if one transformer is connected to RYB, the another transformer should also be connected in RYB sequence, not in RBY. Otherwise, again circulating current will flow and it can damage the transformer. However, in case of single phase transformer, we have to identify which is phase and which is neutral. Is it clear? Next, last, so this is all about the four conditions of the parallel operation of the transformer. If these four conditions are satisfied, not one condition, all the four conditions are satisfied, then we can go for the parallel operation of the transformer. Is it clear? Is there any question? Any doubt?